तो शाम हो गया है, अभी हम जा रहे हैं फिर से धीरज के मशीन पे। लगता है कि धीरज भाई खाने के लिए कुछ लाया है, क्योंकि वो ऊपर गया था, होटल है ऊपर में। तो धीरज भाई के मशीन पे आ गए हैं और चलिए देखते हैं कि क्या लाया है खाने के लिए। तो ये देखिए यही लेकर के आया है धीरज भाई, जो कि टेढ़े मेढ़े है। अब इसी को थोड़ा हम भी खा लेते हैं। तो चलिए इसको फाड़ते हैं और फाड़ के देखते हैं कि इसमें से क्या निकलता है। तो फाड़ के देखे तो इसमें से ये निकला, लिखा है टेढ़े मेढ़े, लेकिन निकल रहा है मिक्सचर। अभी तो हम लोग खा लिए हैं, खा के हम जा रहे हैं अपने मशीन के पास। तो मिलते हैं फिर से और एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।